फ्री में पूरी बियर की फैक्ट्री का टूर और लास्ट में 3 बियर भी फ्री। अरे मौज आ गई। राम राम जी। और क्या मौज आ रही है? आ भी रही है कि वैसे वक्त कट रहा है? तो आज वक्त फोड़ने जा रहा हूँ। यहाँ पर जापान में एक बहुत बड़ी कंपनी असाही नाम से बियर की और पानी, सोडा, कोल्ड ड्रिंक सब आती हैं। उसकी बहुत बड़ी कंपनी है। जापान में टॉप 3 कंपनीज है, जैसे संतोरी, असाही, सप्पोरो। बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज है अल्कोहल की, लिकर की। तो वहाँ पर क्या होता है, यहाँ मेरे घर के पास तो नहीं है, थोड़ा दूर है, ओसाका में इसकी फैक्ट्री है। वो टूर कराते हैं, दिखाते हैं कि बियर कैसे कैसे बनती है और कैसे कैसे वो बनाते हैं। और उसके बाद उसमें जो बनी बनाई फ्रेश ब्रूड बियर। आजा प्रधान, रोम रोम कर दे। तो उसमें एक्सपीरियंस कराते हैं, टूर कराते हैं, पूरा दिखाते हैं, पूरी फैक्ट्री दिखाते हैं, कैसे काम होता है, कैसे बियर बनती है, क्या क्या प्रोसेस होता है। और उसके बाद वो जब फ्रेशली बनी हुई बियर होती है ना, वो पिलाते भी, टेस्ट भी कराते हैं, 2-3 ग्लास पिलाते हैं। और उसका पैसा नहीं लगता किसी भी चीज़ का, एक भी। तो फ्री में एक तो टूर भी मिल रहा है, ऊपर से बियर भी मिल रही है, तो बस वहाँ तो जाना बनता है। तो ओसाका से सुइता नाम से एक ही है, SUITA, सुइता, उसके पास है। उससे सिर्फ 10 मिनट लगते हैं। ये पीछे लिखा हुआ है यहाँ पर, वेलकम बीरुगा देकिरुमा दे ओ थानोस कुखेंगा कुछ तेमिमासेन का मतलब बियर जो है बनने तक का प्रोसेस फन के साथ सीखना नहीं चाहोगे क्या? अरे हम बिल्कुल देखेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे, हम अभी आ रहे हैं, टेंशन नहीं मत लो।
कंपा। चुकना बिया, काली बियर। बड़े टॉप की क्लास है। शो पीस। आधे पौने घंटे का फैक्ट्री का टूर था। उसमें जो कैसे कैसे बनती है बियर, असाही कैसे स्टार्ट हुई, क्या क्या फंडा था, वो सब फालतू की बकचोदी। जो फ्रेशली एकदम कड़क बन के आई थी बियर, वो बियर है, उसका टेस्ट ही अलग होता है यार। और ऐसे समझाया, ऐसे लगा कि भैया बियर पे तो ऊपर कोई बढ़िया चीज ही नहीं बनी धरती पे। ऐसे समझाते हैं, ऐसे इतनी बढ़िया बढ़िया फोटो दिखाते हैं, ये बताते हैं, ऐसा लगता है कि ये तो अमृत है, इससे तो शरीर बन जाएगा बहुत कैड़ा। जौ से बनती है, गेहूं से बनती है, फलान ढिम का सारा समझा दिया। उसके बाद अपना वो जो बियर जो हमें दी ना फ्री में, 2-3 ग्लास अलग अलग टेस्ट थे उसके, गजब कैडी, मजा आ गया। दो दाता आखेगा तो हमने वो फिर गिफ्ट शॉप भी होती है वहाँ पर कि सामान नहीं खरीद लो, गिफ्ट खरीद लो। तो हमने खरीदा तो यार, ऐसे तो नहीं, पैसे देके आए पूरे यार। जिन्होंने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब करा उनको बहुत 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 थैंक यू। और जिनने नहीं कर रखा आराम से कर लेना बाद में यार, कोई आफत ना आ रही। कोई आफत ना आ रही। कोई आफत ना आ रही। अच्छा जी, राम राम, फिर मिलेंगे।